नमस्कार। साइंस और इंजीनियरिंग विषयों में रुचि बनाने और विषय समझ को मजबूत बनाने के लिए शुरू किए गए श्रीदेवी क्लासेज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हमारी प्लेलिस्ट बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और क्लास 12 फिजिक्स में सब्जेक्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आज समझते हैं सुपरपोजिशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटीज के बारे में और जानते हैं एक से ज्यादा पॉइंट चार्जेज के जो इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन है वो किसी टेस्ट पॉइंट पे अगर अलग अलग डायरेक्शंस में हो तो वेक्टर समेशंस सुपरपोजिशन के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का किस तरह से किया जा सकता है और परीक्षाओं में जो आसान प्रवृत्ति के प्रश्न पूछे जाते हैं वो कैसे तेजी से हल किए जाते हैं। शुरू करते हैं। स्ट्रेंथ और इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड डिनोटेड बाय कैपिटल लेटर ई इज द प्रॉपर्टी इन अ मीडियम बाय विच अ चार्ज बॉडी प्लेस्ड इन मीडियम एक्सपीरियंस एन इलेक्ट्रिक फोर्स। द स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड और इंटेंसिटी इज मेजर्ड एज फोर्स ऑन यूनिट टेस्ट पॉजिटिव चार्ज। हेयर टेस्ट चार्ज मीन्स द मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज इज सो स्मॉल दैट इट्स ओन कंट्रीब्यूशन इज नेग्लिजिबल एंड इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ ओरिजिनल इलेक्ट्रिक सोर्सेज रिमेन अनअल्टर्ड and we measure force and divide amount of force by amount of test charge and this ratio when test charge is very small is known as strength of electric field. For a positive charge capital Q at a distance r from it, a test positive charge small q will have Coulomb's electric force KQQ upon epsilon r r square on joining line and for positive charge this repulsive force is directed in outward plus r direction and when this force expression is divided by small q we got electric field intensity as directly proportional to source charge. Electric field intensity is also inverse of the square of the distance of test position and it also inverse of relative permittivity of medium. But important fact is electric field intensity at a test position doesn't depend upon test charge, it is a solo function of source charge. If in place of positive test charge I put a negative test charge, the direction of force by positive source charge will revert. But for negative test charge, electric force is directed opposite to electric field intensity and electric field intensity is again same direction with the same magnitude as source charge distance medium is not changed. So magnitude of electric field will remain same irrespective of change in test charge and for positive source charge, electric field intensity is outward in plus R direction. If my source charge is negative, then if to find out direction of electric field, I place a positive test charge, it will get attracted towards source charge. So electric field intensity is also in the direction of force of positive test charge is inward in minus R direction. So for positive source charge, it is in plus R outward direction as shown here. And for negative source charge, it is in minus R inward direction as shown. The unit of electric field intensity is Newton per Coulomb. But popularly it is denoted by volt per meter, where volt is unit of potential difference and potential difference coming across unit length is strength of electric field intensity. विद्युत क्षेत्र की तीव्रता या स्ट्रेंथ और इंटेंसिटी जिसे हम कैपिटल ई लेटर से प्रदर्शित करते हैं वो किसी माध्यम का गुण है जिससे माध्यम में रखे हुए आवेश पे बल की अनुभूति हो जाती है। जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मापन है वो एकांक धन परीक्षण आवेश पर बल की मात्रा नापकर किया जाता है। इस सूत्र अनुसार अगर परीक्षण आवेश का मान एक इकाई हो तो जो लगने वाला बल है वही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। लेकिन हम जब विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं का मापन करते हैं तो मापन के लिए जो परीक्षण आवेश का इस्तेमाल किया जाता है वो इतने कम मान का होता है कि उसके खुद के विद्युत क्षेत्र योगदान नगण्य प्रकृति के होते हैं और मूल स्रोत आवेशों के विद्युत प्रभाव अपरिवर्तित रहते हैं। तो एक अत्यंत सूक्ष्म आवेश पर बल का मान ज्ञात करके बल और आवेश के अनुपात से विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं को ज्ञात किया जाता है। एक बिंदु धन आवेश के कारण r दूरी पे अगर एक परीक्षण आवेश धन प्रकृति का प्लस q रखा जाए तो कूलम्ब के नियमानुसार दोनों पे लगने वाला बल के qq अपॉन एप्सिलॉन r r स्क्वायर दोनों को जोड़ने वाली रेखा पर समान प्रकृति के आवेशों में प्रतिकर्षण बल बाहर की तरफ प्लस r डायरेक्शन में हो जाएगा और अगर इस बल के मान में स्मॉल q का अगर हम भाग दे देते हैं तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता स्रोत आवेश के मान के समानुपाती परीक्षण स्थल की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती माध्यम की सापेक्षित विद्युतशीलता के व्युत्क्रमानुपाती ज्ञात हो गई है। एक धन स्रोत आवेश के लिए जब धन परीक्षण आवेश पे बल बाहर की तरफ लगा है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी बाहर की तरफ प्लस क्यू के लिए प्लस आर डायरेक्शन में आ गई है। यहाँ ये महत्वपूर्ण है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान और दिशा परीक्षण आवेश के ऊपर निर्भर नहीं करती है। उसी स्रोत आवेश प्लस क्यू से
उतनी ही आर दूरी पर अगर परीक्षण के लिए हम प्लस क्यू की बजाय माइनस क्यू आवेश रखते हैं तो बल्कि दिशा विपरीत प्रकृति के आवेशों में आकर्षण के कारण बदल गई है, लेकिन विद्युत क्षेत्र की दिशा पूर्ववत धनात्मक स्रोत आवेश के लिए प्लस आर बाहर की तरफ होगी और हम कहेंगे कि ऋण परीक्षण आवेश पे विद्युत बल की दिशा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से उल्टी होती है। किसी दूसरी स्थिति में स्रोत आवेश ऋण प्रकृति का हो जाएगा तो एक धन आवेश पे जिस दिशा में बल लगेगा अंदर की ओर उसी दिशा में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी, तो एक ऋणात्मक प्रकृति के स्रोत आवेश के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता माइनस आर अंदर की तरफ है और धन प्रकृति के स्रोत आवेश के लिए ये प्लस आर बाहर की तरफ है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की इकाई न्यूटन पर कूलाम को हम ज्यादा प्रचलित वोल्ट पर मीटर में पढ़ते हैं और एकांक लंबाई पर आने वाला विभवांतर या विभव प्रवणता ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। एज पर सुपरपोजिशन थ्योरम रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एट एनी पॉइंट ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ सो मेनी चार्जेस विल बी द वेक्टर सम ऑफ ऑल इलेक्ट्रिक कंट्रीब्यूशंस व्हिच आर प्रोड्यूस्ड बाय कंसीडरिंग ओनली वन चार्ज इन एक्शन एट अ टाइम। हियर द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड इज वेक्टर समेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन ऑफ E1 व्हिच इज प्रोड्यूस्ड बाय Q1 एट R1 डिस्टेंस ऑन जॉइनिंग लाइन आउटवर्ड डायरेक्शन। सिमिलरली E2 इज इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ माइनस Q2 चार्ज एट R2 डिस्टेंस। E3 एंड E4 आर रेस्पेक्टिवली इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ पॉजिटिव चार्ज Q3 एंड नेगेटिव चार्ज Q4। एंड व्हेन वी हैव टू मेक वेक्टर समेशन डायरेक्शन इज इंपॉर्टेंट एंड फॉर डायरेक्शन एन एरो इज यूज्ड एंड टेल ऑफ एरो इज प्लेस्ड एट ऑब्जर्वेशन टेस्ट पॉइंट एंड हेड ऑफ दैट इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। फॉर पॉजिटिव सोर्स चार्ज इट इज आउटवर्ड ऑन joining line and for negative source charge it is inward on joining line and for vector summation the tail of second vector is placed on head of first vector and similarly tail of third and fourth are placed on head of previous vectors and finally tail of first vector and head of last vector is added together to find out vector sum of all electric field contribution of individual charges। superposition theorem या अध्यारोपण सिद्धांत के अनुसार किसी एक परीक्षण स्थल पर एक से अधिक स्रोत आवेशों की उपस्थिति में जो परिणामी विद्युत क्षेत्र होता है वो अलग अलग आवेशों को अकेला कार्यरत मानते हुए शेष अन्यों को उस समय नजरअंदाज करके जो इलेक्ट्रिक फील्ड योगदान हम प्राप्त करते हैं बिंदु आवेश के विद्युत क्षेत्र के अनुसार, जो आवेश के मान और दूरी के वर्ग व्युत्क्रमानुपाती धन आवेश के लिए बाहर की ओर और ऋण आवेश के लिए अंदर की तरफ होता है, उन्हें जब हम अलग अलग आवेशों के योगदान को प्राप्त कर लेते हैं जैसे यहाँ Q1 का विद्युत क्षेत्र परीक्षण बिंदु पर E1, Q2 का R2 दूरी पर अंदर की ओर ऋण स्रोत आवेश होने के कारण E2, इसी तरह से धन स्रोत आवेश Q3 का R3 दूरी पे बाहर की ओर E3 और ऋण Q4 आवेश का R4 दूरी के साथ अंदर की ओर E4, ये विद्युत क्षेत्र योगदान जो अलग अलग आवेशों के हमने प्राप्त किए हैं, इन सबको सदिश रूप से जोड़ने पर परिणामी विद्युत क्षेत्र इस बिंदु पर सभी आवेशों के योगदान से प्राप्त किया जा सकता है। जब हम सदिशों का योग करते हैं तो सदिश के निरूपण में दिशा महत्वपूर्ण है। दिशा को प्रकट करने के लिए तीर का इस्तेमाल किया जाता है, तीर की पूंछ परीक्षण स्थल पर रखी जाती है और सिर धन स्रोत आवेश के लिए जोड़ने वाली रेखा पे बाहर की ओर और ऋण स्रोत आवेश के लिए जोड़ने वाली रेखा पे अंदर की ओर होगा। और जब हम सदिश योग करते हैं तो एक सदिश के सिर पे दूसरे सदिश की पूंछ को रखकर और क्रम से सभी सदिशों को जोड़ा जाता है और उसके बाद प्रथम सदिश की पूंछ और अंतिम सदिश के शीर्ष को जोड़कर परिणामी सदिश ज्ञात कर लिया जाता है। रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन बोथ इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बाई टू पॉइंट चार्जेज एट एनी टेस्ट पोजिशन कैन इजिली बी ऑब्टेंड बाई पैरेललोग्राम ऑफ फोर्सेज थ्योरम। हेयर वी हैव गिवन ए नेगेटिव Q1 सोर्स चार्ज एंड प्लस Q2 सोर्स चार्ज एंड वी हैव टू फाइंड आउट रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस टेस्ट पोजिशन कैपिटल पी एंड वी नो फॉर नेगेटिव सोर्स चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्ड डायरेक्टेड एंड फॉर पॉजिटिव सोर्स चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड इज आउटवर्ड ऑन जॉइनिंग लाइन E1 एंड E2 आर रेस्पेक्टिवली इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन ऑफ Q1 एंड Q2 एक्टिंग अलोन। एंड एज पर पैरेललोग्राम प्रिंसिपल द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन मैग्नीट्यूड इज गिवन एज स्क्वायर रूट ऑफ फर्स्ट इलेक्ट्रिक फील्ड स्क्वायर सेकंड इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन स्क्वायर टू टाइम्स फर्स्ट इलेक्ट्रिक फील्ड सेकंड इलेक्ट्रिक फील्ड एंड कोसाइन ऑफ एंगल बिटवीन द टू एंड द रिजल्टेंट मेक्स एन एंगल अल्फा विथ वन वेक्टर एंड दैट अल्फा इज obtained by tan alpha relation in this right angle triangle this is E2 sin theta
एंड दिस इज ई टू कॉस थीटा, सो टेन अल्फा इज ई टू साइन थीटा डिवाइडेड बाई ई वन प्लस ई टू कॉस थीटा. वी नो ई वन ई टू एंड थीटा, वी कैन फाइंड आउट मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एंगल विच इट मेक्स विथ वन वेक्टर पोजिशन. मेनी अ टाइम्स टू सिंप्लीफाई अवर कंडीशन दिस थीटा इज गिवन एज राइट एंगल एंड इन राइट एंगल कंडीशन कॉस थीटा बिकम जीरो साइन थीटा विल बिकम वन एंड सिंपली रिजल्टेंट कैन बी ऑब्टेन्ड बाई पाइथागोरस एज ई वन स्क्वायर प्लस ई टू स्क्वायर स्क्वायर रूट इट विल गिव अस मैग्नीट्यूड एंड टेन अल्फा इज जस्ट ई टू ओवर ई वन. And for ease of objective examinations, if the two magnitudes are equal, then resultant is root 2 times of 1. And if smaller is 1 and bigger magnitude is root 3 times of it, the resultant will be 2 times of smaller. And if they are 3 and 4, then resultant is of 5 unit. For 5 and 12, resultant is 13 unit. So such popular Pythagoras combinations, 1, 1 root 2, 1 root 3, 2, 3, 4, 5 and 5, 12, 13 are most often asked in our examination. Many a times two electric field intensity contributions are equal in magnitude, let they are E. And if they are acting at an angle theta, then resultant would be just in midway at theta by 2 angle, and one contribution at this resultant line would be E cos theta by 2, second also contribute E cos theta by 2. So the total resultant would become 2 E cos theta by 2. And to ease out our problems, theta is given as 0 angle between two identical magnitudes. Resultant would be simple sum of the two, 2e, and it is on the same line. And if the two got 180 angle, theta by 2 become 90 cos 90 is 0, and two opposite same magnitude electric field contribution results in 0 magnitudes. And if this theta is 60, then half of 60 is 30, cos 30 is root 3 by 2, and resultant would be root 3 times in midway positions. For 90 angle it is root 2 times in midway position, and for 120 degree theta, half of theta is 60, cos 60 is half, and resultant is 2e multiplied by half equal to 1e only. So it is easy to remember. For 0 it is root 4e, for 2e, for 60 it is root 3e, for 90 it is root 2e, for 120 it is ee got resultant e, and for 180 it is 0. किसी परीक्षण बिंदु पर दो बिंदु आवेशों से जो विद्युत क्षेत्र के योगदान आते हैं उनका परिणामी विद्युत क्षेत्र अध्यारोपण सिद्धांत अनुसार हम समांतर चतुर्भुज नियम से ज्ञात कर सकते हैं. यहाँ एक ऋण स्रोत आवेश माइनस Q1 का विद्युत क्षेत्र बिंदु P पर अंदर की ओर E1 और एक धन स्रोत आवेश Q2 का विद्युत क्षेत्र उसी बिंदु पर बाहर की ओर E2 दिया हुआ है. और अगर हम एक सदिश के शीर्ष पे दूसरे सदिश की पूंछ को लगाएं और पहले की पूंछ और दूसरे के शीर्ष को जोड़ दें तो ये जो समांतर चतुर्भुज का विकर्ण है वो परिणामी विद्युत क्षेत्र को बता रहा है. और परिणामी विद्युत क्षेत्र का मान समांतर चतुर्भुज नियम के अनुसार पहले विद्युत क्षेत्र योगदान का वर्ग दूसरे के विद्युत क्षेत्र योगदान का वर्ग दो E1 E2 और दोनों के बीच के ये इस कोण का कोसाइन होगा. परिणामी विद्युत क्षेत्र किसी एक सदिश से जो कोणीय स्थिति अल्फा बना रहा है उसका टेन अल्फा, यहाँ इस समकोण त्रिभुज में ये E2 साइन थीटा है और ये E2 कोस थीटा है. यहाँ टेन अल्फा हो गया है E2 साइन थीटा और E1 प्लस E2 कोस थीटा. हमारे प्रश्नों को आसान बनाने के लिए अनेक बार ये जो थीटा है वो समकोण या 90 डिग्री का दे देते हैं, कोस 90 जीरो है. और ऐसी स्थिति में एक समकोण त्रिभुज में परिणामी विद्युत क्षेत्र पाइथागोरस प्रमेय से पहले योगदान और दूसरे योगदान को वर्ग करके जोड़कर वर्गमूल करके निकाला जा सकता है. और अगर ये दोनों योगदान बराबर मान के हैं तो रिजल्टेंट रूट टू टाइम्स होगा. अगर एक और रूट टू अनुपात पे हैं तो रिजल्टेंट छोटे का दो गुना होगा. अगर ये तीन और चार इकाई है तो रिजल्टेंट पांच इकाई होगा. पांच और बारह पे रिजल्टेंट 13 इकाई होगा. ऐसे पाइथागोरस समूह एक एक रूट टू, एक रूट तीन, दो, तीन और चार का पांच और पांच और बारह का 13 अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है. और हम ये रिजल्टेंट किसी एक के साथ जो कोण बना रहा है वो टेन अल्फा E2 अपॉन E1 से निकाल सकते हैं. अगर ये दोनों E1 और E2 बराबर है तो परिणामी बीच में 45 डिग्री कोण पे होगा. और अगर दोनों के मान में रूट 3 का अनुपात है E1 और E2 के अनुपात में तो परिणामी बड़े मैग्नीट्यूड के पास 30 डिग्री का कोण और छोटे से 60 डिग्री के कोण के साथ होगा. अनेक बार हमारी परीक्षाओं में जिन दो सदिश विद्युत क्षेत्र तीव्रताओं को हमें जोड़ना है उनके मान बराबर दिए हुए होते हैं और ऐसी स्थिति में
बराबर ईई मान के दो सदिशों के बीच में अगर कुल कोण थीटा है तो आधा कोण थीटा बाई टू हो जाएगा, और इस कोणीय स्थिति पे पहले सदिश का घटक ई कॉस थीटा बाई टू, दूसरे सदिश का घटक भी ई कॉस थीटा टू, रिजल्टेंट टू ई कॉस थीटा बाई टू हो जाएगा और परिणामी सदिश दोनों के ठीक बीच में होगा। प्रश्नों को और सरल बनाने के लिए न केवल दोनों के मैग्नीट्यूड समान होंगे, दोनों के बीच में दिया गया थीटा कोण अगर शून्य है तो कॉस जीरो एक होता है, रिजल्टेंट ई और ई एक ही दिशा में हो तो टू ई उसी दिशा में हो जाएगा, और अगर ये कोण थीटा 180 हो तो 180 का आधा 90 डिग्री कॉस 90 जीरो होता है, रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा। दो बराबर मान के विपरीत दिशा में कार्यरत विद्युत क्षेत्र का परिणामी शून्य होगा। अगर ये कोण 60 है तो रिजल्टेंट इनके ठीक बीच में किसी एक से 30 डिग्री कोण बनाता हुआ होगा, और 60 का आधा 30 डिग्री का कोसाइन √3/2 है और रिजल्टेंट किसी एक मैग्नीट्यूड का √3 गुना होगा। 60 डिग्री कोण पे रिजल्टेंट √3 गुना, 90 डिग्री के कोण पे रिजल्टेंट √2 गुना, और अगर दोनों के बीच में 120 डिग्री का कोण है तो 120 का आधा 60 cos 60 आधा 2 और आधे का गुना 1, और 1 और 1 का रिजल्टेंट भी 1 अगर दोनों के बीच में कोण 120 है। इसे हम याद भी कर सकते हैं, अगर यहाँ इन दोनों समान मैग्नीट्यूड के साथ एक तीसरा इसके विपरीत समान मैग्नीट्यूड यहाँ होता, तीनों 120 डिग्री के कोण पे तीन सदिश होते तो वो एक साम्य स्थिति बताते और रिजल्टेंट जीरो होता। इसका मतलब अगर इन तीनों ये ई इस ई के साथ इस डॉटेड ई का योग जीरो है तो इस डॉटेड ई का उल्टा इन दोनों का योग के बराबर होगा। जीरो कोण पे दोनों सदिश बराबर, रिजल्टेंट √4e या 2e, 60 डिग्री पे √3e, 90 डिग्री पे √2e, 120 पे √1e और 180 पे 0। ये गिनती अगर अपन 0 1 2 3 4 कर लेते हैं तो ये आसानी से याद किया जाने वाला टेबुलर फॉर्मेट हो गया है। द प्रैक्टिस ऑफ दिस फेमिलियर एग्जाम्पल विल क्लियर अवर कंसेप्ट। वी हैव गिवन टू इक्वल अमाउंट ऑफ चार्ज स्मॉल क्यू एट टू वर्टिसेज ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल एंड वी हैव टू फाइंड आउट रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन ऑफ दीज टू चार्जेस एट थर्ड वर्टिसेज सेंटर ऑफ ट्रायंगल एट मिड ऑफ दिस ज्वाइनिंग साइड ओ डैश और मिड ऑफ ऑपोजिट सेक्शन साइड ओ डबल डैश। एट थर्ड वर्टिसेज ऑफ दिस ट्राइंगल सी इलेक्ट्रिक फील्ड कंट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज प्लेस्ड एट ए पोजिशन इज ऑन ज्वाइनिंग लाइन आउटवर्ड ई ए एंड फॉर चार्ज पोजिशन बी इलेक्ट्रिक फील्ड इज अगेन ऑन ज्वाइनिंग लाइन आउटवर्ड इज ई बी। Both distance are the same A, so electric field contribution at this point C by charge A EA and charge B EB is equal in magnitude and is equal to KQ upon A square. For equilateral triangle, these two opposite angles are equal and are of 60 degree. And if two vectors are equal in magnitude, then resultant would be in midway. Resultant electric field intensity contribution by both charge A and B is EAB midway here. And its magnitude for 60 degree angle is √3 times electric contribution of 1. So resultant electric field is √3 times KQ upon A square along perpendicular bisector line. For center of triangle position O, electric field contribution of source charge A is along joining line outward, and similarly for source of position B it is along joining line in outward direction. For this center position these two angles are 30-30 each and this angle is 120, so this opposite angle is also 120. Two individual electric field contribution of charge A and charge B are equal in magnitude and are having 120 degree angle. To find out magnitude of electric field contribution of individual charge, I have to find out distance of one vertices and center, and for that if I draw a perpendicular on opposite side, it is bisector and this angle is 30. AC dimension is A, so CO dash dimension will become A cos 30, and this perpendicular is divided by center in a ratio of 2:1. So this distance of one vertices and center is 2/3 of total perpendicular length CO dash, and if CO dash is A cos 30, cos 30 is √3/2, and simplification will result in center to vertices distance A by √3, and triangle got three sides, so one could easily remember that center got a distance 1/√3 of one side of equilateral triangle. So electric field contribution of individual charge is KQ by distance square comes as 3KQ over A square, and when two equal magnitudes of vector got 120 degrees
degree angle. Resultant is of midway position of same magnitude. So here resultant would be 3kq upon a square. For this center position on joining line of two source charge position A and B, the distance is a by 2 and electric field contribution of this q charge at a by 2 distance is 4kq by a square, and two electric contributions are equal and opposite, and resultant electric field in this condition would become zero only. For resultant electric field contribution at this O dash point, which is center of AC side, the electric field contribution of charge Q placed at A is along joining line outward, and for source charge of position B, it is again on joining line outward EB, and two got 90 degree angle, a Pythagoras combination, and resultant would be Pythagoras summation of electric field contribution of A and B as given by this relation. Here EA is at A by 2 distance from source charge Q becomes 4kq upon A square, and EB, this distance is A cos 30 root 3 by 2A, and at this distance this becomes 2 square 4 in numerator and root 3 square 3 in denominator, 4 by 3 times. Now this kq upon A square and 4 are common, they will come out from this Pythagoras calculation to ease out things, and this is 1 square and 1 by 3 square rooted becomes root 10 by 3. So resultant would be 4 root 10 by 3 kq by a square. ये सरल उदाहरण हमारी विषय समझ को काफी मजबूत कर देगा. हमें दो स्रोत आवेश समान मान के एक समबाहु त्रिभुज के दो शीर्षों पर दिए हुए हैं, A और B पर, और हमें उसी समबाहु त्रिभुज के तीसरे शीर्ष केंद्र बिंदु, इन दोनों A और B आवेशों को जोड़ने वाली भुजा के मध्य बिंदु और ये सामने की AC भुजा के मध्य बिंदु, इन चार स्थितियों C, O, O डैश, O डबल डैश पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की गणना करनी थी. अगर हम इस समबाहु त्रिभुज के तीसरे शीर्ष की दूरी दोनों आवेशों से देखें तो वो एक समान A है, दोनों स्रोत आवेश भी समान मान के हैं, तो A का विद्युत क्षेत्र योगदान जोड़ने वाली रेखा पर धनावेश का बाहर की तरफ, इसी तरह से B का योगदान जोड़ने वाली रेखा पे बाहर की ओर समान मान के होंगे, और A दूरी पे Q आवेश का विद्युत क्षेत्र KQ by A स्क्वायर हो गया है, और इस समबाहु त्रिभुज में कोई कोण 60 डिग्री का है तो ये शीर्षाभिमुख कोण भी 60 डिग्री का हो गया है. दोनों सदिश बराबर मान के KQ अपॉन A स्क्वायर के हैं तो परिणामी ठीक बीच में होगा, तो A और B दोनों आवेशों का जो परिणामी विद्युत क्षेत्र है वो दोनों को जोड़ने वाली रेखा की जो सम विभाजक निरक्ष है उसके अनुदिश EAB दिशा में होगा, और इसका मान 60 डिग्री कोण की स्थिति में रूट 3 टाइम्स किसी एक मान के होगा, तो हमारा रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड रूट 3 टाइम्स KQ अपॉन A स्क्वायर हो गया है. इसी तरह से समबाहु त्रिभुज के केंद्र बिंदु O पर अगर A और B के रखे आवेशों का परिणामी विद्युत क्षेत्र निकालना है तो A के आवेश का विद्युत क्षेत्र EA, B के आवेश का विद्युत क्षेत्र EB की सदिश दिशा ज्ञात की जा सकती है, और क्योंकि केंद्र बिंदु की एक शीर्ष से दूरी एक समान है, दोनों आवेश एक बराबर है, तो दोनों विद्युत क्षेत्र योगदान भी बराबर होंगे, तो परिणामी विद्युत क्षेत्र दोनों के बीच में एक बार फिर निरक्ष रेखा के अनुदिश EAB चित्रानुसार होगा. अब हमें इस परिणाम को ज्ञात करने के लिए किसी एक आवेश की स्थिति से परीक्षण स्थल की दूरी x ज्ञात करनी है, और हमें मालूम है एक समबाहु त्रिभुज में अगर एक भुजा A की है और एक शीर्ष से सामने की भुजा पे अभिलंब डाला जाता है तो वो अभिलंब A cos 30 मान का होगा, और केंद्र बिंदु उस अभिलंब पे 2:1 अनुपातिक स्थिति में होता है, तो कुल दूरी CO डैश का एक शीर्ष से केंद्र बिंदु की दूरी AO या BO जो x हमने मानी है वो 2/3 होगी, और CO डैश A cos 30 है, cos 30 का मान √3/2 रखें, 2 कट जाएगा, 1√3 से इस 3 का गणना, a/√3 एक फिगर आ जाएगी जिसे हम आसानी से याद कर सकते हैं. समबाहु त्रिभुज की एक भुजा A, त्रिभुज में तीनों भुजाएं 3, तो केंद्र की एक शीर्ष से दूरी a/√3, तो Q आवेश a/√3 दूरी पर जो विद्युत क्षेत्र बनाएगा KQ अपॉन R स्क्वायर, R का मान a/√3 रखने पर वो 3KQ अपॉन A स्क्वायर हो जाएगा. दोनों विद्युत क्षेत्र योगदान A आवेश का और B स्थिति के आवेश का बराबर मान के है, तो परिणामी जो बीच में होगा ये कोण 30 डिग्री, ये 30 डिग्री, तो त्रिभुज में ये कोण 120 डिग्री, शीर्षाभिमुख कोण बराबर, तो ये कोण जो EA और EB में यहां बन रहा है वो 120 है. दो बराबर मान के सदिश अगर 120 डिग्री कोण पर होते हैं तो परिणामी सदिश भी उनके बराबर मान का होता है, तो यहां परिणामी EAB जो दोनों आवेशों का परिणामी विद्युत क्षेत्र तीव्रता है वो किसी एक आवेश के विद्युत क्षेत्र तीव्रता मान के बराबर 3KQ अपॉन A स्क्वायर होगी, और दिशा दोनों को जोड़ने वाली रेखा के मध्य चित्र अनुसार. अगर हमें दोनों आवेशों के जोड़ने वाली रेखा के मध्य बिंदु O डैश पर परिणामी विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है तो मध्य बिंदु की दूरी A और B शीर्ष से a/2 है, और कोई एक इलेक्ट्रिक
फील्ड योगदान किसी एक आवेश का KQ/A/2 का होल स्क्वायर या 4KQ/A² हो जाएगा। लेकिन यहां देखिए आप दोनों योगदान बराबर मान के और विपरीत दिशाओं में है तो परिणामी विद्युत क्षेत्र तीव्रता दोनों आवेशों के कारण इस मध्य बिंदु पर केवल 0 प्राप्त होगी। अगर हमें A पर रखे Q आवेश और B पर रखे Q आवेशों का परिणामी विद्युत क्षेत्र इस सामने की भुजा AC के मध्य बिंदु O डबल डैश पे निकालना है तो A का योगदान EA जोड़ने वाली रेखा पे बाहर की ओर और B का योगदान B बाहर की ओर जोड़ने वाली रेखा पे परस्पर लंबवत एक पाइथागोरस संरचना बना रहा है और ऐसी स्थिति में जो परिणामी विद्युत क्षेत्र है दो EA और EB का वो इस पाइथागोरस सूत्र से ज्ञात किया जा सकता है। EA का मैग्नीट्यूड A आवेश से ये दूरी A/2 है, 4 times KQ/A² है। वहीं B बिंदु से O डबल डैश की दूरी BO' A cos 30 है, ये A ये कोण 30 तो ये दूरी A cos 30 √3/2 A हो गई है। और अगर इस दूरी के साथ हम B बिंदु पर रखे Q आवेश का O डबल डैश बिंदु पे विद्युत क्षेत्र योगदान हल करने पर 2 का स्क्वायर 4 अंश में आ जाएगा, √3 का स्क्वायर 3 हर में आ जाएगा। और अब आप देखिए कि KQ/A² से ये 4/3 गुना है और A योगदान 4 गुना है। यहाँ 4 KQ/A² कॉमन अगर हम बाहर ले लें तो पाइथागोरस कैलकुलेशन को आसान किया जा सकता है। ये 1 का स्क्वायर 1, ये 1/3 का स्क्वायर 1/9, एलसीएम 9 लेने पे 10/9 और रूट लेने पे √10/3। उम्मीद है आज के इस लर्निंग वीडियो से दो सदिशों को सदिश रूप में जोड़ने के लिए अध्यारोपण का सिद्धांत किस तरह से सहज गणनाओं का रूप धारण कर लेता है आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और इससे मिलते जुलते परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्नों के उत्तर आप तेजी से दे पाएंगे, आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स में स्कोर इम्प्रूवमेंट होगा। इन्हीं उम्मीदों के साथ फिर मिलते हैं एक नई लर्निंग वीडियो के साथ। थैंक यू वेरी मच।